आज हम बात करेंगे पॉकेट फीटल डॉपलर की। ये लाइफलाइन कंपनी का होता है। ये डॉपलर होता है, ये चार्जर होता है, ये इसकी लीड है। हम ये स्टमक पे जेली के साथ लगा के फील करते हैं तो बच्चों की जो हार्ट साउंड होती है वो हमको यहाँ पर सुनाई देती है। हार्ट साउंड, इसको हम वॉल्यूम अप एंड डाउन करके, यहाँ से वॉल्यूम अप, यहाँ से डाउन करते हैं। ये स्पीकर है, ये ऑन ऑफ है, यहाँ शो होता है डिस्प्ले पे। यहाँ से पता चल जाता है कि बच्चों की फीटल हार्ट कितना है, बच्चा पेट में स्वस्थ है, कि कोई दिक्कत तो नहीं है। इससे हम पता चलते हैं। सारी प्रेग्नेंट लेडी को कम से कम मंथली एक बार अपना फीटल हार्ट चेक कराना चाहिए। थैंक यू सो मच।